नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश यादव समाचार लाइव 24x7 से आपका इस चैनल में एक बार फिर से मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि बता दें, आज हम आपको कानपुर की कैसे विशेष रिपोर्ट की ओर ले चलते हैं। विशेष रिपोर्ट की माने तो कानपुर एक मेट्रो सिटी है और मेट्रो सिटी के हिसाब से देखा जाए यहाँ पे कई बड़े बड़े स्थान से प्रसिद्ध स्थान हैं जिनके बारे में आपको भी नॉलेज नहीं होगा। उसी प्रकार से आज हम आपको एक ऐसे स्थान ले जा रहे हैं जिसको लोग प्राणी उद्यान के नाम से जानते हैं। आइए आज आपको प्राणी उद्यान की एक ऐसी झलक दिखाते हैं जिसको देख करके आपका दिल भी खुश हो जाएगा और आप नई जानकारियां भी ले पाएंगे। आइए ले चलते हैं एक झलक की ओर। नमस्कार दोस्तों, आपका समाचार लाइव में स्वागत है। आप यहाँ पे एक दृश्य देख रहे हैं जो कि काफ़ी अलौकिक है। बताना चाहते हैं ये एक प्राणी उद्यान का है। कानपुर जैसे मेट्रो सिटी में यहाँ पे कई जानवरों का पालन पोषण किया जाता है। सरकार जैसे कि अभी मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारी टीम समाचार लाइव 24x7 की टीम ने जाकर के चिड़ियाघर के अंदर उन्होंने निरीक्षण किया और वहां पे देखा, उन्होंने कुछ डॉक्टरों से बातचीत भी की। देखिए ये झलक। जैसे कि आप देख रहे हैं समाचार लाइव की टीम आज प्राणी उद्यान में प्रवेश कर रही है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं समाचार लाइव 24x7 में आदर्श श्रीवास्तव। आज मैं आ चुका हूं कानपुर जू के अंदर, जहां पे पशु चिकित्सालय ये है, जहां पे डॉक्टर आर.के. सिंह बैठते हैं और यहां पे जानवरों का ट्रीटमेंट किया जाता है और उनके खान पान की पूरी व्यवस्था करी जाती है। संस्था द्वारा जानवरों को ला करके यहाँ पर उनका पूरा ख्याल रखा जाता है तथा यहाँ पर आए दिन पर्यटक भी आते रहते हैं और जानवरों के बारे में एक नई और अच्छी जानकारियाँ भी पाते हैं। हर तरह के जानवर, पशु पक्षी यहाँ पर लाए गए हैं। देखा जाए तो देखने में काफ़ी अलौकिक दृश्य लगता है। पक्षियों का भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा ख्याल रखा जाता है। उनको उचित मात्रा में जो वो भोजन खाते हैं उनको वो भोजन यहाँ पे दिया जाता है। जानवरों की बात करें, हर तरह के जानवर हैं, छोटे से लेके बड़े जानवर। सरकार ने यहाँ पर उनके लिए पूरी सुविधा बना रखी है और जानवरों को बहुत ही विशेष तरह से उनकी जांच पड़ताल तथा उनकी मेडिकल की भी सारी सुविधा उन्होंने कर रखी है। खाना जो उनको दिया जाता है जैसे मांस, फल, फ्रूट्स, सारी चीज़ें बाकायदा चेक करके, जांच करके, अच्छी तरह से उसको सफाई करके जानवरों को दिया जाता है। जैसे कि अभी यहाँ पर आपको चिड़ियाघर के जैसे कि अभी आपने यहाँ देखा कि कई प्रकार के जानवर और कई प्रकार के पशु पक्षी आपके सामने आते रहे और आपने देखा, आपने यहाँ तक भी देखा उनका आहार, यहाँ तक उन लोगों को किस तरह से रखा जाता है, उनकी सिक्योरिटी तथा उनकी साफ सफाई भी देखी। आपको आइए ले चलते हैं ऐसे हमारे साथ एक डॉक्टर आर.के. सिंह के पास। उन्होंने जानवरों को कितना पढ़ा, कितना समझा और कितना उनके बारे में सोचते हैं। आइए जानकारी लेते हैं उनके द्वारा कि जानवरों के बारे में उनको और क्या बताना चाहते हैं। बिल्कुल आपका कहना सही है कि बच्चों को भालू बहुत पसंद होता है, लेकिन जो आप भालू इसमें देख रहे हैं ये हिमालयन ब्लैक बियर है, जिसको हम पर्वतीय भालू कहते हैं। और बच्चे जिस भालू को देखा करते हैं वो देसी भालू होता है, वो भी हमारे पास है, जिसको कलंदर लोग घुमाते थे, जिस पे कि अब प्रतिबंधित कर दिया गया है। भालू जो है एक अर्सिडी फैमिली का है जानवर, लेकिन इसकी जो हरकतें हैं काफ़ी कुछ बंदरों जैसी होती हैं। जैसे कि ये दो पाँव पे खड़ा हो जाता है, अपने हाथ में लेके खाता है और ये ओमनिवोरस होता है, कुछ भी खा लेता है। उसके अलावा इसकी हरकतें बंदरों की तरह, जैसे ये भी ऊपर नीचे चढ़ना, पेड़ पे चढ़ना, वहाँ से कूदना, तो और इसके बाल जो बहुत ज़्यादा बाल होते हैं, इन सब कारणों से इसको बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और हमारे जू में भी 5 पर्वतीय भालू और 2 देसी भालू हैं और वो दर्शकों के आकर्षण का केंद्र रहते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि खाने की जो यहाँ पर क्वालिटी दी गई है बहुत ही उच्च स्तर से और बहुत ही सफाई से रखी गई है। डॉक्टर साहब द्वारा खुद ही खाने को चेक किया जा रहा है और यहाँ पर भालू तथा अन्य जीव को इसी तरह से सारे भोजन की सुविधा प्रोवाइड की जाती है। देखिए बाकी आप यहाँ पे भालू को देख ही सकते हैं।
कि किस तरह से वो अठखेलिया कर रहा है। ये शालिनी है और ये काफ़ी यहीं हमारे ज़ू में ही पैदा हुई है और ये पर्वतीय भालू हैं जिसको हम हिमालयन ब्लैक बियर भी बोलते हैं और काफ़ी ये एक्टिव होते हैं और इनकी आदत होती है कि दिन भर ये कुछ ना कुछ खाने की चीज़ें ढूंढते रहते हैं। सर इनकी आयु क्या होती है? इनकी आयु ये अमूमन 30 से 40 वर्ष तक जीते हैं। लगभग एक दिन में कितना खाना खा सकते हैं? इनको हम लोग लगभग 5 किलो हम लोग इसको फल फ्रूट देते हैं। उसके अलावा हम लोग इसको ब्रेड और दूध का खीर बना के देते हैं और इनको दिन भर हम भीगे हुए चने इस बाड़े में ऐसे फेंकते रहते हैं ताकि जो इनकी नेचुरल आदत है कि इधर उधर से चुन चुन के खाना, तो ये एक एक चना चुन के दिन भर खाते रहते हैं और अपने आप को बिजी रखते हैं और वो बोर नहीं होते और इनकी एक प्राकृतिक आदत भी बनी रहती है। देखिए वैसे तो ये ओमनीवरस होते हैं, सर्वाहारी होते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग इनको अगर देखा जाए सर्वाहारी मांस तो नहीं देते हैं, लेकिन इनको हम लोग उबले हुए अंडे देते हैं, प्रतिदिन 2 उबले अंडे और 80 ग्राम इनको हम हनी भी देते हैं, शहद भी देते हैं। विशेषकर सर्दियों में इसकी मात्रा बढ़ाते हैं ताकि इनको जो है शरीर गर्म रहे। हमारा नाम निवेदिता सिंह है और हम क्लास 9th में पढ़ते हैं और हम बाल भारती स्कूल से आए हैं, कहाँ पे? फतेहपुर में है। हमारे प्रिंसिपल सर लाए हैं, DK मिश्रा। आपको यहाँ देख के क्या क्या अच्छा लग रहा है, क्या अच्छा लग रहा है, कैसा लग रहा है? यहाँ पर आकर के हमने बहुत सारी चीज़ें देखी और जाने। अभी हम हिमालयन बियर देख रहे हैं। अभी हम आपको मिलाते हैं डॉक्टर साहब, यहाँ के डॉक्टर साहब से बात कराते हैं आपकी। और डॉक्टर साहब जरा इनके बच्चे आए हैं जरा इनके लिए भालू के लिए बताएँ। देखिए ये हिमालयन ब्लैक बियर है जिसको हम लोग पर्वतीय भालू भी कहते हैं। इसके अलावा एक और भालू होता है स्लॉथ बियर, देसी भालू, जो कि आप लोगों ने कलंदर के साथ देखा है, कुछ बच्चों ने बचपन में देखा होगा, मदारी लेके घूमते थे जिन हाथियों जिस भालू को, वो भालू स्लॉथ बियर था, देसी भालू था। लेकिन ये हिमालयन ब्लैक बियर है जो कि ऊंचे स्थानों पाया जाता है, बर्फ़ में भी पाया जाता है। यही कारण है कि कभी कभी हम लोग इसको बर्फ़ में फल जमा के भी देते हैं। और ये सर्वाहारी होता है, मतलब ये मांस भी खाता है, ये शहद भी खाता है, अंडे भी खाता है और उसके अलावा फल फ्रूट सब चीज़ खाता है। इसके अलावा अगर ज़मीन वगैरह में कुछ चीज़ गड़ा हुआ है तो ये उसको भी खा जाता है। आप देख रहे हैं यहाँ पे टायर लगे हुए हैं, ये टायर इसलिए लगे हुए हैं ताकि ये इनके ऊपर चढ़े उतरे। इसमें हम लोग मूंगफली डाल देते हैं, चने डाल देते हैं, जिनको वो ढूंढ ढूंढ के खाता है। ये जो आप डिब्बा देख रहे हैं नीले रंग का, ये भी इसको बिजी रखने का एक तरीका है। इसके अंदर भी हम लोग कुछ मूंगफली, चने, छोटे छोटे फल डाल देते हैं तो ये अपना दिमाग लगाता है। इसका दिमाग बहुत तेज़ होता है। जानवरों में इनका भी दिमाग, जैसे प्राइमेट्स होते हैं, बंदर होते हैं ना, उनका भी दिमाग तेज़ होता है, उसी प्रकार इनका भी दिमाग बहुत तेज़ होता है। मचान पे चढ़ते हैं, उतरते हैं, तो इस प्रकार ये बच्चों के लिए बहुत ही अट्रैक्शन की चीज़ है। तो आप लोग इस समय कहाँ खड़े हैं? हिमालयन ब्लैक बियर के सामने। आपको कैसा लगा ये? ओके, ऑल द बेस्ट। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, तेंदुआ तथा इसी प्रकार से और भी कई जीव हैं, गेंडा और सांभर, हिरन, जिस प्रकार यहाँ पर सारे प्रकार के जीव हैं, चीतल तथा हिरन की भी कई प्रजातियां यहाँ पर देखने को मिलती हैं तथा यहाँ पर हर प्रकार के अन्य विभिन्न प्रकार के जीव जंतु लाए जाते हैं, रखे जाते हैं। बहुत ही विशेष बात यह है कि यहाँ पर सूअर की प्रजाति, जिसको जंगली सूअर कहते हैं, वो भी मौजूद है। और यहाँ पर काला हिरन तथा सफ़ेद हिरन, हर प्रकार के हिरन भी मौजूद हैं। इसी प्रकार से कुछ यहाँ पर पर्यटकों को मस्ती करते हुए देखा गया। कानपुर जू घूमने आई थी और बाकी यहाँ पे फैमिली कानपुर जू के कुछ ऐसे दृश्य देखा है जहाँ पे इनको कुछ अलग लगा। आप कहाँ से हैं? कानपुर जवाहर नगर अच्छा मैम, पीरोड। आपने काफ़ी जू गए होंगे, जी हो गए होंगे, बाहर भी गए होंगे। आपने इस कानपुर जू में क्या खास देखा? ये और इतनी बड़ी जगह में जो फैला हुआ है और व्यवस्था सारी यहाँ की बहुत अच्छी है, सबसे अच्छी चीज़ है। अच्छा, आपने भालू देखा? निकले अच्छा, आपने क्या देखा ज़्यादातर अभी यहीं लोकल में? क्या लॉयन देखा, टाइगर देखा और बहुत अच्छा, मैं बहुत सारी बहुत चीज़ बताओ। लॉयन इज नॉन वेजिटेरियन।
कुदरत के एक और अलौकिक दृश्य जिसमें आप देख सकते हैं बाघ यहाँ पे खुद कितने अच्छे से विचरण कर रहा था तथा यहाँ पर पीने की सुविधा तथा यहाँ पर खाने के लिए भी सुविधा जैसे कैंटीन और जगह जगह यहाँ पर शॉप की भी व्यवस्था की गई। लोग यहाँ आते हैं और पूरी तरह से अपना नाश्ता पानी भी करते हैं। अतः यहाँ पर एक और बहुत ही जानने वाली बात यह है कि यहाँ पे एक मछली घर तथा यहाँ पर एक अंधेरा घर जिसको उल्लू घर के नाम से भी कहते हैं। लोग इसको बहुत ही उत्साहजनक रूप से इसको देखने जाते हैं और इसको घूमते हैं और इसके बारे में नॉलेज भी लेते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे लोग कुछ चाहते हुए नजर आए। अतः सरीसृप ग्रह की बात करें, यहाँ पर विभिन्न विभिन्न प्रकार के सृप भी रखे गए हैं जिसमें अजगर, सांप, ब्लैक कोबरा, ब्लैक मांबा इत्यादि। अतः यहाँ पर कई स्कूलों के बच्चे या तो वो कानपुर से या फिर वो बाहर से भी आते हैं और आते भी हैं और साथ में जानवरों के बारे में जानकारी भी लेते हैं और आनंद भी उठाते हैं। बने रहिए आप हमारे साथ। विशेष रिपोर्ट। इसी तरह से आप हमारे साथ जुड़े रहिए नई नई और ताजी खबरों के साथ। मैं राजेश यादव, समाचार लाइव 24/7 से।